Hello everyone, this is Deepika. Welcome to our GAD Commerce Classes. बेसिकली ये आज हम डिस्कस करने वाले हैं नेचर ऑफ इंडियन इकोनॉमी. ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है. एक स्टूडेंट की डिमांड रिक्वेस्ट थी नेचर एंड कैरेक्टरिस्टिक्स की और एक दो टॉपिक्स की और थी, बट एक दिन मैं बना नहीं पाई वीडियो, इसलिए मैंने नहीं बनाई थी. तो आज मैं इसे डिस्कस करने जा रही हूँ. और BCom, MCom, PGDM, BTech इवन सब में ही ये टॉपिक पूछा जाता है, तो आप लोगों के लिए भी यूज़फुल है. आप लोग भी इसे देखिएगा जो NTA नेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं. यूज़फुल है बेसिकली हमारे सबके लिए जानना. तो हम डिस्कस करने जा रहे हैं नेचर ऑफ इंडियन इकोनॉमी, मतलब हमारे इंडियन इकोनॉमी की प्रकृति कैसी है. ठीक है. सबसे नंबर 1, इंडियन इकोनॉमी इज़ डेवलपिंग इन नेचर. हमारी जो भारतीय अर्थव्यवस्था है, वो डेवलपिंग नेचर की है. डेवलपिंग नेचर इसलिए इसे कहा गया है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा डेवलप्ड तो है नहीं, हाँ, और बहुत ज़्यादा लो भी नहीं है. ये क्या कर रही है, प्रगति कर रही है ना, प्रोग्रेस कर रही है, इसलिए इसे डेवलपिंग कहा गया है. ठीक है. हमने ये कैरेक्टरिस्टिक्स में भी डिस्कस किया था, बट नेचर और कैरेक्टरिस्टिक्स में कुछ कुछ फीचर्स हमारे मिलते हैं. ठीक है. अब अगर हम बात करें तो इंडियन इकनॉमी इज़ मिक्स्ड इकनॉमी. इंडियन इकनॉमी हमारी एक मिक्स्ड इकनॉमी है, मतलब मिक्स्ड अर्थव्यवस्था है. मतलब कुछ कैपिटलिस्ट होती हैं या सोशलिस्ट होती हैं, तो हमारी इकनॉमी जो है वो मिक्स्ड है. इसकी भी डिस्कशन हमने कैरेक्टरिस्टिक्स में किए थे. ठीक है. नाउ नंबर 3, लो पर कैपिटा इनकम. हमारी इंडियन इकनॉमी में जो है वो प्रति व्यक्ति आय कम है, बहुत कम है. मतलब जैसे किसी की 10,000 है, किसी की 20,000 है, किसी की 25,000 है. बट अगर हम बात करें इसे कैलकुलेट करने की, तो कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो टोटल इनकम जितनी है हमारी, टोटल इनकम डिवाइडेड बाय टोटल पॉपुलेशन कर देंगे, तो हमें पता चल जाएगा कि पर कैपिटा इनकम कितनी है. ठीक है. इंक्रीज़ है, डिक्रीज़ है, क्या है. तो हमारी अगर भारतीय अर्थव्यवस्था की बात करें, इंडियन इकनॉमी की अगर हम बात करें, तो वो लो है, प्रति व्यक्ति आय कम है. नंबर 4, डिपेंडेंस ऑन एग्रीकल्चर. हमारी 70% से 70% के करीब जनसंख्या एग्रीकल्चर एंड एलाइड सर्विसेज में इन्वॉल्व है. ठीक है. क्योंकि एलाइड सर्विसेज मैंने बता दी थी. एलाइड प्रोडक्ट मतलब जैसे टोकरी बनाना और चटाई बनाना, ये सारी चीज़ें. और एग्रीकल्चर पे हम लोग ज़्यादा निर्भर हैं, क्योंकि भारत हमारा इंडिया जो है वो कृषि प्रधान देश है. ठीक है. इसलिए बेसिकली, और लेबर इंटेंसिव भी है हमारी इंडियन इकोनॉमी, इसलिए भी हम डिपेंडेंट है एग्रीकल्चर पे. ठीक है. और नंबर 5 अगर हम बात करें इंडियन इकोनॉमी की नेचर की, तो लो प्रोडक्टिविटी. हमारे वहाँ प्रोडक्टिविटी जो है, उत्पादन क्षमता जो है वो कम है, लो है. क्यों लो है? इसलिए क्योंकि हमारे पास, हम लेबर इंटेंसिव तो हैं, लेकिन अमेरिका की तरह कैपिटल इंटेंसिव नहीं है. मतलब हमारे पास पूंजी नहीं है जो हम अपने उद्योग में, जो हम अपने प्रोडक्टिविटी में, जो हम अपने एग्रीकल्चर में लगा करके, नई नई टेक्निक्स लगा करके हम आगे डेवलपिंग से डेवलप्ड बन जाएं. मतलब डेवलपिंग तो हैं, बट हमारे पास इतनी पैसे नहीं होते हैं कि हम इतनी टेक्निक्स का यूज़ कर सकें जिससे हम भी डेवलप्ड बन जाएं. ठीक है. अब नंबर 6 अगर हम बोलें, तो ये है लो स्टैंडर्ड. हमारे वहाँ जो इंडियन इकनॉमी है, बेसिकली उसका स्टैंडर्ड लो है. इसका मतलब ये होता है कि जैसे एक फैमिली में 4 या 5 बच्चे हैं, तो उन्हें जितना पोषण मिलना चाहिए, जितना उन्हें खाना मिलना चाहिए, उतना उन्हें नहीं मिल पाता है ना. अगर ओवरऑल हम बात करें, तो 10 में से सिर्फ 1 लोगों को ही प्रॉपर खाना मिल पा रहा है. मतलब आप समझ रहे हो कि कितने बच्चे एक तरह से जो कुपोषण का शिकार होते हैं ना, माल न्यूट्रिशन का. तो वो यही कारण है कि लो स्टैंडर्ड है. ये लो स्टैंडर्ड डिनोट करता है कि प्रॉपर खाना नहीं मिल पा रहा है. दाल चावल रोटी सब्ज़ी मिल्क, ये जो प्रॉपर चीज़ें हैं, नेसेसरी चीज़ें, ये नहीं मिल पा रही हैं. ठीक है. नंबर 7 है हमारा अनएम्प्लॉयमेंट. हमारे वहाँ जो है इंडियन इकनॉमी में बेरोज़गारी है. आज बेरोज़गारी के आलम से सभी जानते हैं बेरोज़गारी का, तो पढ़े लिखे लोग भी ऐसे ही घूम रहे, क्योंकि जहाँ पे मतलब ये है, वही कहावत है ना जो उस बार भी मैंने बताई थी, एक अनार 100 बीमार. अगर वैकेंसी आती है, एक है 100 लोग, तो अब एक ही को तो मिलेगी, 100 को तो मिलेगी नहीं.
तो ये बात है। अनएम्प्लॉयमेंट भी बहुत है, बेरोज़गारी भी बहुत है हमारे इंडियन इकनॉमी में। उतनी प्रॉपर अमाउंट में वैकेंसीज नहीं निकल पाती जितने लोग क्वालिफाई होते हैं, ठीक है। मतलब जितने लोग क्वालिफाइड होते हैं, क्वालिफाई तो बहुत सारे लोग होते हैं, मतलब बहुत सारे पढ़े लिखे लोग हैं, लेकिन उनमें से भी कुछ ही लोगों को नौकरी मिल पाती, उतनी प्रॉपर नहीं निकल पाती। ये अनएम्प्लॉयमेंट का कारण है, बेरोजगारी का कारण है, ठीक है। नंबर 8 अगर बात करें तो लो कैपिटल इन्वेस्टमेंट। अब लो कैपिटल इन्वेस्टमेंट क्या है भाई? जब हमारे पास अनएम्प्लॉयमेंट होगी, हमारे पास बेरोजगारी होगी, हमारे पास पैसे ही नहीं होंगे, तो हम इन्वेस्ट कहाँ करेंगे? कैसे इन्वेस्ट करेंगे? बैंक में या कहीं SIPs में? इन सब चीज़ों में हम कैसे इन्वेस्ट करेंगे? पैसे ही नहीं है, खुद के खाने के लिए तो पैसे नहीं है, तो हम इन्वेस्ट कैसे कर सकते हैं? तो अब इससे क्या होगा, जब हम नहीं इन्वेस्ट करेंगे तो बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़, बैंकिंग, ये आगे नहीं इन्वेस्ट कर पाएंगी। मतलब ये री इन्वेस्टमेंट से अपनी पूंजी नहीं बढ़ा पाएंगे। जब अपनी पूंजी ही नहीं बढ़ा पाएंगी तो हमारे देश का विकास नहीं हो पाएगा, है ना। तो ये लो कैपिटल इन्वेस्टमेंट हुई। नाउ नंबर 9, अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ एंड रिसोर्स। हमारे इंडिया में जो डिस्ट्रीब्यूशन है वेल्थ और रिसोर्सेज का, वो है अनइक्वल। मतलब जो अमीर है वो बहुत अमीर होते जा रहे हैं, जो गरीब है बेचारे उनको खाने तक भी नहीं है। तो ये अनइक्वल बेसिकली डिस्ट्रीब्यूशन है ना। नाउ इन सब रीजंस को देख कर अगर हम लास्ट पॉइंट डिस्कस करें तो वो ये है चेंजिंग रोल ऑफ गवर्नमेंट। इन सारी प्रॉब्लम्स को देखते हुए, इन सारी प्रॉब्लम्स को मद्देनज़र रखते हुए गवर्नमेंट टाइम पर ये योजना, पेंशन योजना, भत्ता योजना, एग्रीकल्चर्स के लिए, किसानी के लिए, फार्मर के लिए, इन सबको, एजुकेशन के लिए, ये सब अपने रोल, मतलब अपना जो है रोल चेंज करती रहती है कि इन सारी चीज़ों को टैकल किया जा सके, इस सारी प्रॉब्लम से हम बाहर आएँ, हम भी डेवलपिंग से धीरे धीरे डेवलप्ड में जाएं, ठीक है। तो ये सारी प्रोसेस को रिकवर करने के लिए या कवर करने के लिए, इस गैप को फुलफ़िल करने के लिए गवर्नमेंट क्या करती है, अपना रोल चेंज करती रहती है टाइम पे। तो बेसिकली हमारी इंडियन इकनॉमी के ये नेचर है। हमने आपको ये पॉइंट्स बता दिए, इसे डिस्कस भी कर दिया। इसे अपनी लैंग्वेज में लिखेंगे तो एग्ज़ाम में मार्क्स अच्छे मिलेंगे, और अगर कोई पूछे तब भी हम बता सकते हैं। सो गाइज़, इफ़ यू लाइक द वीडियो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल। और जिनके लिए वीडियो था उन्हें तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ही बनता है। ओके, थैंक यू गाइज़, थैंक्स फॉर वॉचिंग।